हेलो फ्रेंड, ये वीडियो में डिस्कसन करिया बहुत ही गोटे फनी आ समस्त को बोरिंग और इरिटेटिंग कला भाया डिजीज कौन आपण मैंने भावुवे। तो ये आम डिस्कसन करिया जार ना हो स्नोरिंग, आम घुंगुड़ी बोली कहते। तो आपण मैंने शुणिथे कि जितेबाला गोटे लोक घुंगुड़ी मारे बहुत दूर पर्यटन शोभे आ विरक्ति लगे। राति आप थकिक आसते आपण पाखे जड़े शोक घुंगुड़ी मारे आपको केमी लगे, बहुत ही विरक्ति लगे, चिड़चिड़ा लगे। आ हजबैंड वाइफ झगड़ा ये भी होता है बहुत बेले कि जड़े घुंगुड़ी मार आ जड़े शोई पार नो, जे घुंगुड़ी मार सी पूरा बढ़िया से शोथ आ जे माने पाखरे शोथ से शोई पार नो कारण से घुंगुड़ी प्रोब्लेम हो। तो आज तार सल्यूशन काढ़ा आ विषय किसी कथा जाना जोटा कि आपंकर जाना निहाती दरकार। तो चलते स्टार्ट करवा आज वीडियो। बर्तमान मुझे आपको कहबी आमर जो घुंगुड़ी मार्च साउंड हो साउंड कौटू आम जो तो शोई नाला आपको किसी साउंड हो ना, जो शोई पड़े आपको एमती कहीं साउंड बाहर कौटू आसला। देख आम बॉडी जो स्लीपिंग कंडीशन थाए शोई थाए आपंकर सब मसल गुड़ा रिलैक्स थाए, से आप शोक उठले आपको थका लगे हालिया लगे कि मोर बल ना बोधे, माने मसल गुड़ाक रिलैक्स अच्छा। तो से आपणकर जो शोबे तो आपणकर जो लोयर बा आम मान समस्त जो आम पेलेट मसल अच्छी, ठीक अच्छे, भितर टिश्यू अच्छी, पेलेट हार्ड पेलेट सॉफ्ट पेलेट, तो ऊपर हार्ड ता तल को पछ को सॉफ्ट हाथ मारिक देखिए। तो से सॉफ्ट रे कौन हुए ना रिलैक्स हो जाए। तो जो रिलैक्स हो जाऊँगी देख ये गोटे फिगर देख जो रिलैक्स हो जाऊँगी तो सी आसिक कौन हो ना ये जो एयर वे को बाधा प्राप्त कर ऑब्स्ट्रक्शन हो। तो जो सी जाऊँगी से साउंड हो साउंड क्रिएट हो, ठीक अच्छे। तो आपण मैंने बुझे आउ गोटे बेले बेले कौन हुए ना आमर जो टंग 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 जो आम शोचती एमती सब एमती शुए मैंने कौन आमर ग्राविटी तल को पड़ला। तो जेहेतु आम ग्राविटी पड़ूची तो आमर यहाँ जेहेतु मसल रिलैक्स अच्छी कि जा से जगार लगी जाटा को जब टंग हुए पोजिशनटा ये नॉर्मल जो नॉर्मल था जो रिलैक्स हो जाए से पर्सन को पलि जाऊे जहाँफल कि ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट हो एयर पास करूना, ठीक अच्छे। तो आपण मन क्वेश्चन थी ताहले आम या ठीक केमती करें। तो प्रथम कथा देख आम यार लाइफस्टाइल को आमर जो लाइफस्टाइल अच्छे ताकू चेंज करिया। लाइफस्टाइल चेंज माने कौन ना आपड़ जब मोटा अच्छा आप पतला हे, सिंपल कथा कहीं पतला हे ना आपण बॉडी को फैट जो ये जगह सब डिपोजिशन हो से फैट को रिलीज हम आपणकर एयरटा ठीक हो ठीक हो। आउ निशा द्रव्य जमीक है आल्कोहल तंबाकू निकोटिन ये सब जो टाइप्र तो सी कौन करती ना मसल रिलैक्सेशन करती आपन को बढ़िया लगे। तो सही मसल रिलैक्सेंट गुड़ाक राति जब आप खाଇବା पूर्व कौन गोटे सिगारेट टाणी शोचती कि कौन हो तो आपन को यही प्रकार अधिक हम तो ताकू छाड़ू आपन को ट्रिटमेंट मिल जापर। जदि कहवा कि मैनेजमेंट एको आम केमी मैनेज कर जो आम मेडिकेशन कौन दे पार मेडिकेशन। तो मेडिकेशन कथा है आपन को आपन कौन ना मॉन्टेलो कास्ट जोटा मिलूँ मार्केट रे सेटा नहीं पारे आ सहित नाजल सॉल्यूशन माने सालाइन नाजल सॉल्यूशन माने स्प्रे कि माने ड्रॉप नाजल ड्रॉप तो आप नहीं पारे। ये किसी मात्रा आपन को कमेदेव कहीं कमेदेव ना ये जाकि आपंकर लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक रे काम कर ये सब किसी को ठीक कर दे पार किसी दिन पर। देखो ये सब जिनस नॉर्मल कथा। तो आपन को आ गोटे कथा कहूँ जो कॉम्प्लिकेटेड केसेस आसे ये घुंगुड़ी आपणकर बहुत बेले बेले प्रोब्लेम रे पहुँचे लोक मैंने केतेबेले ना जितेबेले यहाँ बहुत सिवियर हो जाए, ठीक अच्छे, सिवियर हो जाए तार बेले बेले कौन हुए अत्यधिक निशा नवा फल अत्यधिक मसल रिलैक्सेशन हवा फल कौन हुए ना से जो आम टंग अच्छी सी जा लगी जाए कि आमर अलग जो पार्ट अच्छी बॉडीर जो सॉफ्ट टिश्यू गुड़ाक अच्छे सी ब्लॉक कर दिखते जहाँफल कि गोटे लोकर सडन बंद हो जाए निश्वास आ सडन उठी पड़ो आ धय समय लगे कि तार कौन है आप डरीजे। तो ये किसी केस हुए जहाँफल कि यार जदि आप ट्रिटमेंट न कर हार्ट स्ट्रोक हो पारे, हार्ट अटैक हो पारे, ब्रेन स्ट्रोक हो पारे, बहुत बड़ बड़ कॉम्प्लिकेशन आपणकर देखा मिल पारे। तो जदि आप नॉर्मल होची ताल आपण किसी प्रॉब्लम ना बहुत माइनर लेवल किंतु जदि ये हाई लेवल होची ताले को निश्चित ट्रीटमेंट करंतु, ठीक अच्छे। तो ये थिला आज वीडियो आपन को केमिति लागिला निश्चित जनइबे। हाँ आ गोटे रिक्वेस्ट यहाँ कि आपण मैंने जदि ये प्रकार किसी प्रॉब्लम होची ताले निश्चित डॉक्टर को देखांतु
आ डॉक्टर पाखरे आपनको क्वेश्चन थी कि डॉक्टर कौटू देखिए भल हम कि ईएनटी स्पेशलिस्ट इयर नोज थ्रोट जोटा अच्छा से देखले से अधिक भलसे यार मेडिसिन रेफर करें। ठीक अच्छे देखते बहुत धन्यवाद।